मौसम मौसम था सुहाना बड़ा मौसम मौसम। हे गाइस व्हाट्स अप, कैसे हो, कैसे काय केम शो एंड वेलकम बैक टू द चैनल। वैसे आज हम लोग जा रहे हैं एक छोटे से राइड पे। हम लोग जा रहे हैं विरार। आप लोगों ने टाइटल देख लिया रहेगा। क्यों जा रहे हैं एंड क्या काम है वहाँ पे, वो सब चीज़ें मैं आप लोगों को थ्रू आउट द जर्नी गाइड करूँगा। बट हम लोग डायरेक्टली विरार नहीं जा रहे हैं। हम लोग पहले यहाँ से जाने वाले हैं अंधेरी, एंड अंधेरी से फिर विरार जाने वाले हैं। क्योंकि ये जर्नी बहुत लंबी होने वाली थी तो मुझे जल्दी निकलना था, बट बारिश बहुत ज़ोरों से हो रही थी, इसीलिए मैंने प्लान किया कि थोड़ा टाइम बाद निकलते हैं। फाइनली मैं जैसे तैसे करके निकला, बट जैसे आप देख रहे हो बहुत ही ज़्यादा बारिश हो रही थी। आई एम सॉरी, कैमरा के ऊपर भी पानी आ रहा है, बट अभी कुछ नहीं कर सकते। मुझे जाना है क्योंकि मुझे घर पे फिर से रिटर्न भी आना है। विरार से मेरा घर कुछ 55 किलोमीटर्स के आसपास है। ओह माय गुडनेस, ट्रैफिक तो देखो, इतना ज़्यादा बारिश हो रहा है और फिर भी लोग इतने सारे बाहर हैं। आप यकीन नहीं करोगे, पिछले मैं 10 मिनट से ये ट्रैफिक में अटका हुआ हूँ एंड देख रहे हो मेरे जूते के अंदर भी पानी भर चुका है। फाइनली इतना टाइम बाद अभी मैं यहाँ से निकल रहा हूँ, बट पता नहीं लोग कैसे भी चला रहे हैं, किधर भी बीच में डाल रहे हैं बाइक कार। आई डोंट नो कि लोग ऐसे क्यों चला रहे हैं। ये बेबी वी आर ऑन हाईवे। रास्ता स्लिपरी है तो थोड़ा सा संभाल के बाइक चलाना पड़ेगा, नहीं तो फिर बाइक स्लिप हो गया तो गिरेंगे तो बहुत ज़्यादा चोट लग सकती है। ओह माय गुडनेस, बारिश बहुत ज़ोरों से चालू हो गया है। तो यहाँ पे पानी भी बहुत ज़्यादा भरते जा रहा है। इवन मुझे थोड़ा दूर तक दिखाई नहीं दे रहा है, बट साथ में ट्रैफिक भी बहुत ज़्यादा है। आप देखते हैं, जैसे तैसे करके स्लो स्लो करके बाइक साइड से निकालते हैं। बारिश का पानी मेरे रेनकोट के अंदर आ रहा है। मैंने अपने टैंक बैग को तो वाटरप्रूफ बना दिया है, बट आई होप सो वो सही तरीके से सर्वाइव कर पाए। एंड इस टैंक बैग के अंदर मेरा कैमरा और भी इलेक्ट्रॉनिक पार्ट्स है, अगर वो ख़राब हो गए तो बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाएगा। बट होप सो ये रेन कवर अच्छे तरीके से काम करे एंड मुझे कोई भी तरीके का तकलीफ़ नहीं हो। बाकी जस्ट देखते हैं क्या होने वाला है आगे चल के। ये है, बारिश फाइनली बंद हो गया है, बट यहाँ पे अभी एक प्रॉब्लम और है। वो ये है कि पहला चीज़, बारिश बंद हो जाने की वजह से जब मैंने वाइज़र बंद किया तो उसके अंदर फॉग जमना चालू हो गया। दूसरा चीज़ ये है कि यहाँ पे लाइक जैसे बारिश कम हो गया है तो जो रास्ते का कीचड़ होता है वो वाइज़र पे आ रहा है, जिसके वजह से दिखाई देना थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है। तो संभल संभल के चलाना है, बट लेट्स सी मैं कितना कवर अप कर पाता हूँ। बाकी अभी डिपेंड करता है आगे की ट्रैफिक पे, क्योंकि मुझे यहाँ से अंधेरी जाने के लिए आई थिंक सो कुछ 1 आवर के ऊपर लगने वाला है। अंधेरी जल्दी पहुँचना है, क्योंकि अंधेरी अगर मैं जल्दी पहुँचा तो मेरा वहाँ का काम ख़त्म करके मैं विरार जा सकता हूँ। अगर मुझे विरार पहुँचने के लिए लेट हो गया तो फिर ये चीज़ है कि मुझे घर पे पहुँचने के लिए भी बहुत ज़्यादा लेट होने वाला है। ये राइड मेरे लिए सबसे ज़्यादा चैलेंजिंग वाला था। क्यों? क्योंकि इस राइड के अंदर जो जो चीज़ें मैंने फेस की वो आज तक मैंने कभी नहीं की थी। पहला चीज़, इतने बारिश में बाइक चला रहा था। दूसरा चीज़, मेरे पास कॉस्टली कैमरा इक्विपमेंट्स थे जो कि अगर ख़राब हो जाते तो बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाता। तीसरा चीज़ कि इतना ही नहीं, रात में भी मैंने बाइक चलाया था, जो कि बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग पार्ट था। इतना ज़्यादा बारिश हो रहा था, रास्ते पे कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। सामने वाली गाड़ियों का फॉग लाइट और जो था वो मेरे वाइज़र पे लग रहा था, जिसकी वजह से दिखाई देना मुश्किल हो रहा था। रास्ते पे स्ट्रीट लैम्प भी नहीं लगा हुआ था, बीच में खड्डे आ रहे थे तो उससे भी बच के चलना था। अब तक के जितने भी राइड्स मैंने किए थे उसमें से ये राइड का सबसे ख़तरनाक एक्सपीरियंस था मेरा। अंधेरी से मेरा काम ख़त्म करके निकलते निकलते मुझे बहुत ज़्यादा लेट हो गया था। एंड वेस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे में बहुत ज़्यादा ट्रैफिक होता है। अंधेरी से निकल के मुझे घोड़बंदर रोड तक क्रॉस करने के लिए ऑलमोस्ट 1 आवर एंड 30 मिनट्स यानी कि 1.5 घंटा लगा। इतना ज़्यादा ट्रैफिक एंड ये बारिश एंड और भी बहुत सारा तकलीफ हुआ बीच में। बट कोई नहीं, अभी मैं आ चुका हूँ यहाँ पे गुजरात हाईवे पे, एंड गुजरात हाईवे पे मैं इजीली राइड कर सकता हूँ। मेरा इंस्टिंक्ट मुझे ये बोल रहा है कि मुझे यहाँ से पेट्रोल भरवा के आगे बढ़ना चाहिए, क्योंकि अगर मैंने पेट्रोल नहीं भरवाया और आते टाइम पे रास्ते में मुझे लेट हो गया तो शायद से पेट्रोल पंप बंद हो जाएंगे एंड वो टाइम पे मैं तकलीफ में पड़ सकता हूँ। इसलिए मैं सोच रहा हूँ पहले से ही पेट्रोल ऐड करवा लूँ। आगे चलने के बाद हम लोगों को 2 रूट दिख रहे हैं। एक है ऊपर से जाने वाला ब्रिज से, जो कि मुझे लग रहा है अच्छा रास्ता है, बट वहाँ पर ट्रैफिक ज़्यादा है। नीचे ख़राब रास्ता दिख रहा है, बट वहाँ पे एक अपना पेट्रोल पंप भी है, तो अपने को वहीं से जाना पड़ेगा, क्योंकि मैंने जैसे बोला कि मुझे पेट्रोल ऐड करना है ताकि बाद में कोई भी तरीके का तकलीफ़ नहीं हो। हाय गाइस, अभी हम लोग यहाँ पे पेट्रोल पंप पे रुके थे पेट्रोल ऐड करने के लिए। अभी पेट्रोल ऐड करने के बाद यहाँ पे निकलेंगे। बारिश ने बीच में बहुत हालत ख़राब कर दिया था
आई डोंट नो कि आपको मेरा आवाज़ अच्छे से आता रहेगा कि नहीं, क्योंकि मैं फ़ोन से रिकॉर्ड कर रहा हूँ। गोप्रो भी एकदम तरीके से गीला हो चुका है एंड बीच में बारिश बहुत ज़्यादा था। सोचो कि मुझे वहाँ से अंधेरी से यहाँ तक आते आते ना कुछ 1.5 घंटे के ऊपर गया एंड बारिश की वजह से मैं पूरा गीला हो चुका हूँ। अभी थोड़ा सा लाइक यहाँ पे बारिश कम है जैसे आप लोग यहाँ पे देख रहे हो एंड बस अभी पेट्रोल भरवा के बस यहाँ से निकल रहा हूँ। बाइक का हालत भी बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुका है। बाकी का अभी घर पे जाने के बाद कल देखेंगे क्या होने वाला है। मैंने सोचा था कि मैं कुछ 2 बजे तक पहुँच जाऊँगा विरार, बट यहाँ पे अभी वो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा लेट हो चुका है। अच्छी बात यह है कि बारिश रुक गया है एंड रास्ते पे पानी भी नहीं है, तो हम लोग थोड़ा सा स्पीड अचीव करके जो डिस्टेंस है वो जल्दी कवर अप कर सकते हैं ताकि हम लोग विरार जल्दी पहुँच जाए एंड विरार पहुँचने के बाद अपना काम जल्दी ख़त्म करके हम लोग जल्दी रिटर्न घर पर आ सकें। वाह मैन, ये सीनरी तो अपने को सिर्फ और सिर्फ बारिश में ही देखने मिलेगा, क्योंकि बारिश जब एक बार चला गया उसके बाद सारे पेड़ पौधे और पूरा ग्रीनरी जो है वो निकल जाएगा। इसके बाद अपने को ऐसा कोई भी व्यू दिखाई नहीं देगा। तो लेट्स एंजॉय द राइड एंड आप लोगों को कैसे लग रहा है ये भी मुझे नीचे कमेंट करके बताना। प्लीज़ डू लाइक एंड सब्सक्राइब टू आवर चैनल एंड अगर आप विरार से हो सो आई एम सॉरी फॉर दैट, मैंने ये चीज़ मिस कर दिया क्योंकि मेरा कुछ पर्सनल काम है, इसकी वजह से मैं वहाँ पर जा रहा हूँ। मुझे पता नहीं था कि कहाँ से टर्न लेना है, इसलिए मैं यहाँ पे रुका था एंड अभी यहाँ से मैं निकल रहा हूँ। अभी मुझे मैप ने बताया कि आगे वाला जो भी टर्न आएगा वहाँ से लेफ़्ट टर्न लेना है जो कि मुझे विरार की ओर लेके जाएगा। आई थिंक सो इस रूट पे मैं इसके पहले भी कभी आ चुका हूँ, मुझे नहीं पता कि कौन से जगह पे मैं गया था, बट इस रूट पे मैं पहले भी 1-2 बार आ चुका हूँ अपना ओल्ड वाला सुजुकी जिक्सर लेके। ओके तो ये रूट से अभी हम लोगों को टर्न लेना है लेफ़्ट साइड में एंड आगे जाना है। ये रास्ता सीधा सीधा अपने को लेके जाएगा विरार। होप सो रास्ते पे कहीं ट्रैफिक नहीं मिले। ओह माय गुडनेस, ये रास्ता तो बहुत ही ज़्यादा डेंजर लग रहा है। रास्ते पे कोई भी स्ट्रीट लैंप नहीं है एंड इस तरीके से जंगल से रास्ता जा रहा है कि रात को आऊँगा मैं तो बहुत ज़्यादा टेंशन होगा। एक चीज़ अच्छा है कि अगर रास्ते पे लाइट नहीं रहेगा तभी भी मेरे पास उसका कन्वीनियंट वे है, क्योंकि मेरे पास यहाँ पे फॉग लैम्प्स है जिसको मैं चालू करके आराम से बाइक चला सकता हूँ। बट स्टिल अननेसेसरी रिस्क लेने से बेटर है कि मैं वहाँ से जल्दी निकल जाऊँ। लगता है अभी हम लोग विरार सिटी पहुंच चुके हैं, क्योंकि यहाँ से मुझे ट्रैफिक मिलना स्टार्ट हो गया है। होप सो आगे ज़्यादा ट्रैफिक नहीं हो ताकि हम लोग जल्दी जल्दी निकल जाए एंड किसी भी तरीके का कोई भी तकलीफ़ नहीं हो। फाइनली अभी मैं यहाँ पे पहुँच चुका हूँ। ये सिग्नल क्रॉस करने के बाद मेरा डेस्टिनेशन बाजू में ही है, तो वहाँ पे जाऊँगा मैं। इसके बाद मुझे बस कुछ फ़ोटोग्राफी करना है, फ़ोटोग्राफी का काम ख़त्म हो जाएगा, पैक करके बस निकलना है घर पर जाने के लिए। सो मैं आप लोगों से मिलता हूँ थोड़े टाइम के बाद। मुझे फ़ोटोग्राफी करते करते ऑलमोस्ट बज चुके थे कुछ 9 एंड 9:15 बजे के आसपास मैं वहाँ से निकला था। मुझे बहुत ही लेट हो चुका था। मैं जब भी निकला तभी बारिश भी बहुत ज़्यादा ज़ोरों से हो रहा था, तो मैंने सोचा कि गोप्रो अगर यूज़ करूँगा तो ख़राब हो जाएगा, तो इसीलिए मैंने रिकॉर्ड नहीं किया आगे का जो भी चीज़ था। अंधेरे में जो भी राइड और जो भी एडवेंचर हुआ वो शायद से आप लोगों को देखने मिलता है। सो गाइस थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग एंड सपोर्टिंग। प्लीज़ डू लाइक एंड सब्सक्राइब टू आवर चैनल एंड अगर आप विरार से हो तो फिर कभी मैं आया तो डेफिनेटली आप लोगों से मिलूंगा।